ये दुनिया फ्रिज के अंदर है। ये पूरी अलग दुनिया है जो 100 गुना तेजी से ग्रो हो रही है। यहां पर समय बहुत ज्यादा फास्ट है। ये सब देख ये लोग चौंक जाते हैं। इन लोगों को ऐसा लगता है जैसे वो कोई मूवी फास्ट फॉरवर्ड पर देख रहे हैं। अब ये लोग दूसरा काम करने चले जाते हैं। फिर ये फ्रिज खोलते हैं तो ये लोग अपनी फैक्ट्री बना चुके होते हैं। ये सब देख ये लोग चौंक जाते हैं क्योंकि अभी तो ये आइस एज में थे, अब ये 90s में आ चुके हैं और इनकी दुनिया बहुत तेजी से ग्रो हो रही है। अब यहां बिल्डिंग्स बनने लगी है, सब कुछ डेवलप हो रहा है। फिर वहां एक न्यूक्लियर अटैक होता है। ब्लास्ट की वजह से आदमी का चेहरा लाल हो जाता है। सब्सक्राइब फॉर नेक्स्ट पार्ट।